बस इन हाथों को यहाँ रखो जरा, बस बस ना, रिलैक्स, बस पूरा, बस छोड़ो, बस टाइट मत करो, टाइट कर दियो मैडम, रिलैक्स छोड़ो, बस ठीक है। खुल गई, आराम है ना। ये देखो खुल गया ना, पीछे तक चेक करो, ओके जा रहा है ना। अभी दर्द आ रहा था, कैसा लग रहा बॉडी, जैसे लाइट हो गई, सही लग रहा है, हल्की सी हल्की लग गई। अभी 1-2 बार और आओगे ना, बिल्कुल निकाल दूंगा, पूरी स्पैन खोल दूंगा आपकी, ओके। यस, हाथ भी ठीक है, चेक करो, अब सही लग रहा है, पेन भी नहीं लग रहा पेन नहीं है ना, पूरा अच्छे से, भारीपन भी कम है, भारीपन कम है ना, ओके मेरी बहना आ जाओ।